कप सिरप चोरी अभियोग एएसआई निलंबित संबलपुर टाउन थाना एएसआई विद्युत पंडा निलंबित होती निलंबन कर संबलपुर एसपी निकटू 2 पेटी कप सिरप जबत होती नूतन भाव एएसआई को पदोन्नति पाई टाउन थाना अधिकारी जनक निकटरे टाउन पुलिस प्राय 15,000 निशा कप सिरप जबत करथिला से कप सिरप सबू थाना मालखाना रखा जाइथिबा बेले एएसआई विद्युत पंडा चंचकता करी 2 पेटी कप सिरप चोरी करथिले। परवर्ती समय अन्य अधिकारी माने यह जानिबा को पाइथिले। ए घटना संबलपुर एसपी जानिबा परे विद्युत पंडा को निलंबित करबा सह 2 पेटी कप सिरप जबत करिसथि। तबे संबलपुर टाउन थाना एएसआई विद्युत पंडा निलंबित होइछथि एथिपाई कि 2 पेटी कप सिरप से मालखाना रहीथिले एवं सेथिपाई तांको निलंबित करा जाइछि। कप सिरप चोरी नारे अभियोग रही से एएसआई विद्युत पंडा को निलंबन करा जाइछि। समीर षडंगी संबलपुर रिपोर्टर आम सहित जोड़ी होती आलोचना करने। समीर, विद्युत पंडा 2 पेटी कप सिरप चोरी कर अभियोग नारे रही निलंबन एसपी संबलपुर एसपी करमिति क्यों परिस्थिति घटना घटी कौन सूचना है? सुबह आप देखो जो भाव में जड़े एएसआई थानार दायित्व थिला एवं विशेषकर संबलपुर पुलिस बाहर होती सहर में किभली भाव में जो स्थान मानक कप सिरप अच्छी जबत करुच्ची किंतु जड़े एएसआई ही किभली भाव में कप सिरप को लुचई चोरी कर उद्देश्य थिला एभली अनेक कथा सामना को आसला जहाँ नहीं संबलपुर टाउन थाना से निजे जिते थाना अधिकारी कहते एवं संबलपुर एसपी वर्तमान समय निष्पत्ति नहीं सस्पेंड कर बड़ कथा हूँ जड़े थाना अधिकारी कप सिरप पेटी चोरेवा निश्चित भाव में एक हास्यास्पद कथा हो पारे शुभलक्ष्मी कारण आप देखो जो भाव में गोटे सीरियली जदि आम देखा पाखापाखि 3 ରୁ 4 मास होगा संबलपुर पुलिस जो भाव में जो स्थान मानक बेधड़क भाव में चली कप सिरप चोरा चालान चली धरुची किंतु जड़े एएसआई को दायित्व दि जाता जे कप सिरप मालखाना रखा जाता से कहीं 2टी पेटी को लुचई किए उद्देश्य लुचई उक्त एएसआई जनकर कौन लिंक अच्छी कि अनेक समय आम देखा पाई थाना बाबू मैंने कौन करती ना कप सिरप को चोरई पुणी बजार में बिक्री करती चढ़ा दर में बजार सब मैंने बिक्री कर तेणु शुभलक्ष्मी कौटी ना कौटी पुलिस वर्दी काकी पोशाक एक बड़ दाग आम कहीपर कारण आप देखो जो भाव में जड़े एएसआई पुलिस अधिकारी किभली भाव में कप सिरप पेटी चोरी खाकी वर्दी रे पुणी थे चोरी दाग लगी। धन्यवाद समीर आपण आलोचना पाई संबलपुर एसपी निलंबन करते समीर जो भाव सूचना देते समीर कि बड़ कथा हूँ गोटे जी रक्षक सी जदि भक्षक हुए निश्चित रूपे प्रश्नवाची सृष्टि हे से वर्दी को नहीं कहीं कप सिरप जो मालखाना था 2 पेटी चोरी होता अभियोग रही दीपक पंडा विद्युत पंडा सामिल थी कथा कहला तेणुक संबलपुर एसपी निलंबन करछंती एवं जो चंचकता करथिबा तांका नारे अभियोग आसीथिला सेथिपाई टाउन थाना पुलिस प्राय 15,000 निशा कप सिरप जबत करथिला एवं मालखाना रखा जायथिला ये सबु किंतु एएसआई विद्युत पंडा चंचकता करी 2 पेटी सेतरु चोरी करथिबा अभियोग तांका नारे रहिबा परे तांको एसपी निलंबित करछंती।